students, you know very well who I am. Today we are going to discuss about planned derivation of energy density of black body radiation. So the thing is that we basically dealing with the black body radiations. So when you heat up the material, we saw that it changes colors from, you know, red, white to yellow and all these things. It has several colors. But according to classical theory, the only thing it should trace is like if you continuously it just get hot. There is no such variation of colors. So that brings to the, you know, controversy to the original assumption and the experimental results observed for black body radiation. So experimentally it is observed that it should keep on increasing the energy with increasing temperature. But we have seen that in last lecture, when you increase the temperature, the spectral line varies accordingly. If you go for the maximum, then come back to the reach to the maximum wavelength and come back to the original or low wavelength. And you see that there's area under the curve, the maximum wavelength shifted towards or increases or decreases. So all these phenomena, various phenomena happens under the small heading. But the problem is the theoretical explanation and experimental wasn't accurately correct. So to match up, we need something different or something other than the traditional classical mechanics. So new concept was introduced, and that concept was introduced by Max Planck. And that's why the theory is called Planck theory of black body radiation. So Max Planck is basically the one who introduced or who originated new concepts in physics, that is nothing but quantum mechanics. And he awarded Nobel Prize for the same. So you can see the photo of Max Planck, and you know, in 19th century, very early of 19th century, he developed and proposed the theory for black body radiation. And when he proposed that theory, the assumption, explanation and equation all are matches completely with the experimental result. He suggested or he assumed that the radiations actually occurs in the cavity, and that cavity or the radiations came from atomic oscillator in that cavity. Means each atom or each electron acts like a harmonic oscillator, means it just continuously keep moving to generate energy. So to, you know, to give this beautiful expression or equation, he just has to put up some basic assumption. So very first assumption, he just made two assumptions. In very first assumption, he said that all the energies in atomic levels are basically discrete. Discrete means it is in form of discrete energy, means 1, 2, 3, you can see that here. Here you can see that 1, 2, 3, 4, 5, 6 and so on. So that's why energy is given as NHF, where N is the positive number and we call it as a quantum number. Then F is the frequency of the harmonic oscillator or atomic oscillator, and H is the Planck constant, which is universal Planck constant. So he suggested that the energy oscillator or energies are quantized, means you can have one energy, two energy, but you cannot have 1.5 energy, 2.5 energy. And each quantum state, you know, each quantum state is correspond to this energy formula. From that you can easily say which quantum state is there. So when you have HF, means you are in one constant quantum state, excuse me. You are in 2HF, means you are in 2 quantum state. When the energy is 3HF, that means you are in 3rd quantum state. So we can say that each discrete energy value corresponds to different quantum state. And each quantum state is represented by the number in the N in the equation. So N represents 0, 1, 2, 3 represent the actual quantum number or state of the electron or atom, you know. Second assumption is about transition. He constrained the transition of electron between the energy level, conjugative energy level. So he says that electron can jump from 1 to 2,
but he cannot directly jump from 1 to 3. Similarly, when he wants to come back, he can come back from 2 to 1, but he cannot directly come from 2 to 0. So, mathematically we can, or physically we can say that during transition from one quantum state to another, the oscillator emit or absorb energy E is equal to h nu or h a. What did I say? जब इलेक्ट्रॉन को एक जगह से दूसरी जगह पे जंप करना है या एनर्जी से जंप बैक करना है तो उसकी एनर्जी कितनी रहेगी? E is equal to h f. ऑब्वियसली उतनी रहनी चाहिए क्योंकि अपन ने क्या किया उसको कंस्टेंट क्या डबल एरो देखो वो दो से तीन पे जंप हो सकता है तीन से दूसरे पे जंप हो सकता है तो ऑब्वियसली जब वो दो से तीन पे जंप करेगा तो ही नीड्स एनर्जी कितनी एनर्जी चाहिए एच एफ दोनों की एनर्जी का डिफरेंस वैसे जब उसको कम बैक करना है 3 to 1st इसमें आना है तो वॉट डज ही डीड He will definitely emit energy of energy difference. तो कितना करेगा वो both situation में H F. The entire difference between initial and final state is emitted or absorbed by single quantum radiation. See, अपन ने क्या बोला consecutive करना है तो उसकी energy अपन ने कहाँ पे constraint कर दी है H nu और H F. अगर H F पे constraint कर रहे होंगे इसका मतलब क्या है जब भी वो jump करेगा या फिर ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा इन दोनों सिचुएशन में वो एनर्जी कितनी रिलीज करेगा ऑब्वियसली एचएफ अगर वो ऑब्वियसली एचएफ ही करना है तो अपन उसको क्या बोल सकते हैं सिंगल क्वांटम रेडिएशन क्या बोल सकते हैं सिंगल क्वांटम रेडिएशन और ऑसिलेटर एमिट और एब्जॉर्ब एनर्जी ओनली वेन इट चेंजेस द क्वांटम स्टेट ऑब्वियसली वो जैसे वो नीचे से ऊपर जाएगा तभी एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा जब ऊपर से नीचे आएगा तभी एनर्जी वो रिलीज करेगा या एमिट करेगा वो दोनों पॉसिबिलिटी में अपन उसको इन्वर्सली क्या बोलते हैं जब भी वो एनर्जी रिलीज करेगा एब्जॉर्ब करेगा दैट मींस इट जंपिंग फ्रॉम फर्स्ट क्वांटम स्टेट टू अनादर तो इस सिचुएशन में क्या हो रहा है उसका एन की वैल्यू चेंज हो रही अगर एन की वैल्यू चेंज हो रही इसका मतलब क्या उसका क्वांटम स्टेट भी चेंज हो रहा अगर जितनी बार अगर उसका क्वांटम स्टेट चेंज होगा इसका मतलब उतनी बार उसकी एनर्जी रिलीज होगी और एनर्जी कितनी रिलीज होगी उसके लिए देखे ई इज इक्वल टू एच एफ ई इज इक्वल टू एच एफ सो अभी अपन उसको डिराइव करते हैं डिराइव करने के लिए अपने पास सबसे पहला कंसिडरेशन क्या किया था आपने एनर्जी कितना होना चाहिए ऑसिलेटर का एच एफ अगर अपन ने एच एफ लिया टोटल नंबर ऑफ कितना होना चाहिए टोटल नंबर ऑफ प्लैंक रेजोनेटर अपन ने एन कंसिडर किए तो आपका एवरेज एनर्जी कितना हो जाएगा ये जो वैल्यू दी है डिवाइडेड बाय एन एवरेज अपन कैसे निकालते हैं एनर्जी डिवाइडेड बाय एनर्जी ऑफ स्टेट डिवाइडेड बाय क्या करते हैं टोटल नंबर उसके बाद क्या हो जाएगा अपन ने फिर से एक एजम्पशन लिया एन जीरो विल बी द टोटल नंबर ऑफ रेजोनेटर हैविंग एनर्जी जीरो तो सभी फर्स्ट कहाँ पे होते कहाँ पे होते ग्राउंड स्टेट पे तो इसके लिए अपना ओरिजिनल नंबर कितना रहेगा एन जीरो अगर वो जब फर्स्ट स्टेट पे जाएंगे तब कितना आएगा उसका कितना आना चाहिए तो कितना हो गया वो एन जीरो ई टू दी पावर माइनस ई बाय के टी एन जीरो इज इक्वल टू ई टू दी पावर माइनस ई बाय के टी अगर वो सेकंड इसमें जाएगा तो कितना हो जाएगा एन जीरो ई टू दी पावर माइनस टू ई बाय के टी टू एप्सिलॉन बाय के टी एप्सिलॉन भी बोलते हैं इसको लेकिन बेटर है टू मेक अवर कम्युनिकेशन सिंपल फॉर टाइम बिंग वी विल कॉल इट एज अ ई सो दैट इज नथिंग बट नंबर ऑफ रेजोनेटर हैविंग टू एप्सिलॉन और टू ई बाय के टी वैसे अगर इन जनरल लिखते हैं इफ यू पुट ऑल दिस इन जनरल सो वॉट वी कैन से एन जीरो इज इक्वल टू ई टू द पावर माइनस एन ई बाय के टी दिस इज इन जनरल फॉर एन एफ एनर्जी लेवल सो To make calculation easy, just consider that epsilon by kT is equal to x. वो सिर्फ calculation easy करने के लिए बाकी कोई भी उसका intention नहीं है जैसे हो जाएगा तो उसका total क्या है Total number of resonator कितने हो गए सभी की total. पहले state में कितने second state में कितने third state में कितने n state में कितने अगर आपने उसको पूरा combine कर दिया तो what you will get the total number of oscillator. You will get the total number of oscillator. अगर वो करोगे तो आपको क्या मिला फिर एन इज इक्वल टू एन जीरो प्लस फर्स्ट स्टेट के लिए क्या हो जाएगा एन जीरो टू द पावर माइनस एक्स सेकंड स्टेट के लिए क्या हो जाएगा एन जीरो टू पावर माइनस टू एक्स एंड सो ऑन इन जनरल एन जीरो टू द पावर माइनस एन एक्स उसी को अपन क्या लिख सकते हैं ये जो इंक्रीमेंट अगर आपने एन जीरो कॉमन निकला तो आपको बचा क्या वन प्लस ई टू द पावर माइनस एक्स प्लस ई टू द पावर माइनस टू एक्स एंड सो ऑन तो उसको अपन क्या लिख सकते हैं वन माइनस ई टू द पावर माइनस एक ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन का फॉर्मूला है वो वन यानी इनिशियल डिवाइडेड बाय इनिशियल माइनस प्रोग्रेशन तो कितना हो जाएगा वो एन जीरो तो आपका कॉमन निकल गया तो आपका टोटल नंबर ऑफ एक्सिलेटर का फॉर्मूला क्या हो गया अभी
n0 divided by 1 minus e to the power x. Okay, so total number of oscillators जो है उसको अपन ने number 1 दे दिया. अभी energy related to the oscillator क्या हो जाएगा, energy क्या है आपका, total energy कैसे रहेगा कि पहले इसमें जितने उसके साथ उसकी energy multiply करो, first इसमें जितने zero में जितने उसके साथ अपन उसकी energy multiply किए zero, first इसमें कितनी energy आपकी epsilon h में अपन ने already define किया है, उसकी energy कितना, उसका number कितना रहेगा n1 n0 e to the power minus x, second के लिए energy कितनी रहेंगे आपकी 2 hf, उसको अपन कैसे लिखेंगे 2 epsilon, और बाद में नंबर ऑफ रेजोनेटर कितने है सेकंड में n0 e to the power minus 2x, सो एंड सो ऑन. इन जनरल फिर अपन कैसे लिख सकते हैं n epsilon n0 e to the power minus nx. तो उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, अपन ने epsilon को कॉमन निकाला और n0 है तो पहली टर्म 0 होगी, उसका कोई मीनिंग नहीं है. इसमें देखो सभी जगह पे आपको epsilon और n0 क्या है कॉमन है, वो निकाला और अपन इक्वेशन को एज इट इज लिखा. उसके बाद अपन फिर से क्या कर सकते हैं, ये वाला इक्वेशन में से e to the power minus x भी निकाल सकते हैं कॉमन. अगर मैं e to the power minus x निकालूंगा तो यहां से देखो वो भी सभी जगह से कॉमन निकलेगा, लेकिन वो एक-एक कम हो रहा है. यहां पे एक ही था एक बचा, यहां पे दो थे तो कितना बचेगा एक बचेगा, यहां पे कुछ भी नहीं बचा एक ही था उसको निकाल दिया अपन ने, ओनली 1 देयर मींस e to the power 0 बच गया था वहां पे. यहां पे 3 था तो बचा कितना e to the power minus 2x, यहां पे n है तो कितना बचेगा n minus 1. सो उसको अपन ने इक्वेशन नंबर 2 नाम दे दिए. अभी अपन इसको मल्टीप्लाई करेंगे e to the power x दोनों साइड में. तो अपन ने क्या किया, इसको एक इक्वेशन को क्या किया, ए वाले इक्वेशन को, ना कि अपन इसको मल्टीप्लाई कर रहे, अपन ने क्या किया इसके पहले वाले इक्वेशन को मल्टीप्लाई किया e to the power minus x. तो क्या हो जाएगा आपका, ये पूरा कैलकुलेशन आपका एज इट इज हो जाएगा. उसको अगर मल्टीप्लाई करने के बाद अपन ने क्या किया, 3 में से 2 को माइनस किया, सो व्हाट विल गेट फाइनली व्हेन यू सबट्रैक्ट 3 माइनस 2, तो क्या मिलेगा e to the power 1 minus e to the power x मिलेगा, और epsilon n0 e to the power minus x 1 plus e to the power x e to the power minus 2x e to the power minus 3x and so on. अगेन उसका क्या इंक्रीमेंट कैसे हो रहा, पहले जैसे हो रहा वन, उसको तो अपन इस ब्रैकेट टर्म को क्या लिख सकते हैं 1 divided by 1 minus e to the power x, ब्रैकेट टर्म को अपन क्या लिख सकते हैं 1 divided by 1 minus e to the power minus x. तो अपन ने वही लिखा तो अपना क्या हो गया e is equal to 1 minus e to the power minus x is equal to epsilon n0 e to the power minus x divided by 1 minus e to the power minus x. उसका जो अपन ने फार्मूला यूज किया वो अपन ने लिख के रखा है यहां पे. तो अपनी एनर्जी कितनी हो जाएगी, अपन ने इसको अगर इधर लेके गए तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, दैट्स व्हाई वी गेट डिनोमिनेटर एज अ स्क्वायर. व्हाट विल गेट डिनोमिनेटर एज अ स्क्वायर, तो अपना ये क्या हो गया e is equal to epsilon n0 e to the power minus x 1 minus e to the power minus x whole square, whole square. So this is nothing but your energy का equation हो गया. तो energy क्या हो गया आपका, average energy पर oscillation करने के लिए क्या करने पड़ेगा, अपन ने जो total energy निकाली उसके साथ n divide करना पड़ेगा. क्या करना पड़ेगा, जो total energy निकाली उसकी n divide किया, तो अपनी total energy की value क्या थी, epsilon n0 e to the power minus x 1 minus e to the power minus x whole square. उसको अपन ने किससे divide किया, n से divide किया. देखो वही term है, अगर अपन ने n0 और n को common एक side में लिया और बाकी टर्म को अपन ने क्या किया दूसरे साइड में लिया, और अपने को फार्मूला क्या था, अपने पास ये वाला फार्मूला है टोटल नंबर का, वो क्या फार्मूला था आपका n0 1 minus e to the power minus x, क्या था n0 1 minus e to the power minus x. उसको अगर मैं ये लिखूंगा n0 by n तो मेरे को क्या मिलेगा 1 minus e to the power minus x. अगर ये वैल्यू मैंने अगर यहाँ पे एवरेज एनर्जी में पुट अप किया तो मुझे क्या मिला, ए बार इज इक्वल टू ए, तो ठीक है ए मिला, इसमें से एक क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, वेरी इजी मैथमेटिक्स. तो क्या बचा आपका, एवरेज एनर्जी इज इक्वल टू एप्सिलॉन ई टू द पावर माइनस एक्स वन माइनस ई टू द पावर माइनस एक्स, बराबर है. अभी अपन क्या करेंगे, इसको इससे डिवाइड कर देंगे तो एक आ जाएगा नीचे आएगा और एक क्या हो जाएगा वन. जब ये नीचे आएगा वन के नीचे, अगर उसको ऊपर लेके जाएंगे तो माइनस का क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा. सो दैट्स वाई वी गेट द एवरेज एनर्जी इज इक्वल टू क्या मिलेगा, एप्सिलॉन डिवाइडेड बाई ई टू द पावर एक्स माइनस वन. सो वेन यू डिवाइड विथ ई टू द पावर माइनस एक्स द फाइनल एक्सप्रेशन वॉट वी गेट, यही बार मीन्स एवरेज एनर्जी इज इक्वल टू एप्सिलॉन डिवाइडेड बाय टू पावर माइनस वन. अभी अपन क्या करेंगे, ये तो डिवाइड करने से आया तो अपन अभी क्या एच एफ रखेंगे और एक्स इज इक्वल टू क्या रखेंगे एच एफ बाय के टी. इज इक्वल टू क्या रखेंगे अपन एच एफ और एक्स इज इक्वल टू ई बाय के टी था, ई यानी क्या हो गया एच एफ. उसको अगर वैल्यू रखा तो अपने को क्या मिला, एवरेज एनर्जी इज इक्वल टू एच एफ डिवाइडेड बाय टू द पावर एच एफ बाय के टी माइनस वन. क्या मिला अपने को, ई बार इज इक्वल टू एच एफ
डिवाइडेड बाई टू द पावर एच एफ बाई के टी माइनस वन, ये किसका एक्सप्रेशन हो गया, एक्सप्रेशन हो गया एवरेज एनर्जी पर ऑसिलेटर। एक ऑसिलेटर के पास कितना एनर्जी होगा वो अपन ने एवरेज एनर्जी उससे एस्टिमेट किया। ऑलराइट, तो जब अगर अपन कंसिडर करेंगे कि वो अपन ने कभी ऑसिलेशन नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर यूनिट वॉल्यूम डिफाइन कर रहे, अगर कंसिडर करो कि अपने पास ऐसे अपने को निकालना कि जिसकी फ्रीक्वेंसी रेंज इज इन बिटवीन 10 हर्ट्ज टू 20 हर्ट्ज या 10 हर्ट्ज टू 11 हर्ट्ज, तो अपन क्या करना, उतने ही अपने को टुकड़े चाहिए। उसके लिए अपन ने वैसे यहाँ पे क्या कि नंबर ऑफ ऑसिलेशन इन दैट पर्टिकुलर रेंज रैंडमली लेने के लिए अपन क्या कर सकते हैं, एफ एन एफ प्लस डेल्टा एफ, क्या कर सकते हैं, एफ एन एफ प्लस डेल्टा एफ। तो अगर वो करने से क्या हो जाएगा, फिर यहाँ पे आपका फॉर्मूला क्या चेंज हो गया, एन ए फिजिकल टू 8 पाई एफ स्क्वायर बाय सी क्यू डेल्टा एफ। अगर आपको उसके साथ एनर्जी निकालना है, यानी जो आपका प्रोडक्ट है एवरेज एनर्जी को आपको किसके साथ मेजर करना पड़ेगा, एन एफ के साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जिससे आपको एनर्जी डेंसिटी यानी टोटल एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम इन दैट रेंज मिल जाएगा। तो अपन ने वही किया, तो अपने को टोटल एनर्जी इन द पर यूनिट वॉल्यूम इन द फ्रीक्वेंसी रेंज कैन बी कैलकुलेटेड एज, क्या करेंगे अपन ईएफ डीएफसी उसको डिनोट करेंगे, उसको अपन ने क्या किया नंबर ऑफ ऑसिलेटर इन दैट वॉल्यूम उससे मल्टीप्लाई किया अपन ने एवरेज के साथ मल्टीप्लाई किया। सो व्हाट विल यू गेट योर फाइनल इक्वेशन, तो उसको करने का अपने को क्या मिला, ईएफ डीएफ इज इक्वल टू 8 पाई एच एफ क्यूब डिवाइडेड बाय सी क्यूब इंटू 1 माइनस एच एफ बाई के टी माइनस 1 डीएफ। एक क्या हो गया आपका टोटल एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, क्या हो गया टोटल एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम इन दैट फ्रीक्वेंसी रेंज, इन दैट फ्रीक्वेंसी रेंज। ये तो हो गया उसका आपका प्लैंक्स रेडिएशन लॉ इन फॉर्म ऑफ फ्रीक्वेंसी, क्या हो गया वो प्लैंक रेडिएशन लॉ इन फॉर्म ऑफ फ्रीक्वेंसी। अगर आपको वेवलेंथ के फॉर्म में लिखना है तो अपन उसको कैसे रिप्लेस करते हैं, लैम्डा बाय अपने को पता है फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू वेलोसिटी बाय लैम्डा, एफ इज इक्वल टू सी बाय लैम्डा। सो व्हाट वी कैन डू, वी कैन रीजनरेट द इक्वेशन, यू हैव टू फाइंड यू हैव टू आइदर पुट एफ इज इक्वल टू सी बाय लैम्डा, बट आपको उसके साथ एज वेल यू हैव टू चेंज फॉर डीएफ। तो अपने दोनों भी वैल्यू निकाले, यू ऑलरेडी कैलकुलेटेड यू, इट इज अ वेल नोन इक्वेशन, डीएफ इज इक्वल टू सी बाय लैम्डा, और अपन डीएफ इज इक्वल टू अपने को क्या मिला, सी बाय लैम्डा स्क्वायर डी लैम्डा, क्या मिला सी बाय लैम्डा स्क्वायर डी बाय लैम्डा। अगर अपन ने दोनों को पुटअप किए तो अपने को क्या मिला, ई लैम्डा डी लैम्डा इज इक्वल टू 8 पाई एस सी बाय लैम्डा टू द पावर 5 इंटू 1 डिवाइडेड बाय एस सी बाय लैम्डा के टी माइनस 1 डी लैम्डा। दिस इज नथिंग बट यूर वेल फेमस प्लैंक रेडिएशन लॉ इन टर्म्स ऑफ वेवलेंथ, प्लैंक रेडिएशन लॉ इन टर्म्स ऑफ वेवलेंथ। यहाँ पे सबसे पहले ध्यान में रखो अपन ने क्या डिफाइन किया, एनर्जी डिफाइन किया, उसके बाद अपन ने क्या डिफाइन किया नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इन स्टेट, उसके बाद अपन ने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इन स्टेट में से अपन ने इक्वेशन डिराइव किया एन एंड एन जीरो के फॉर्म में, उसके बाद अपन ने एवरेज एनर्जी लिया, एवरेज एनर्जी के लिए अपन ने क्या किया ई डिवाइडेड बाय एन किया, उससे अपने को नहीं उससे पहले अपने को टोटल एनर्जी निकाली, टोटल एनर्जी के लिए अपन ने क्या किया एन इंटू डी किया, एवरेज एनर्जी निकाला, और एवरेज एनर्जी के साथ अपने उस दैट पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी रेंज के लिए निकालने के लिए अपने ये सब किया, तो अपने को दो इक्वेशन मिले, वी विल गेट टू इक्वेशन, वन इन फॉर्म ऑफ फ्रीक्वेंसी एंड दैट इज इक्वल टू ई एफ डी एफ इज इक्वल टू 8 पाई एच एफ क्यूब डिवाइडेड बाय सी क्यूब इंटू 1 डिवाइडेड बाई टू दी पावर एच एफ बाई के टी माइनस 1। एंड द अनदर वन, वेन यू पुट एफ इज इक्वल टू सी बाय लैम्डा एंड डी एफ इज इक्वल टू सी बाय लैम्डा स्क्वायर डी लैम्डा, देन यू विल गेट द प्लैंक रेडिएशन लॉ इन टर्म्स ऑफ वेवलेंथ, दैट इज नथिंग बट ई लैम्डा डी लैम्डा इज इक्वल टू 8 पाई एस सी बाय लैम्डा टू दी पावर 5 इंटू 1 बाय ई टू दी पावर एस सी बाय लैम्डा के टी माइनस 1 डी लैम्डा। तो दिस इज द सिंपल वे टू डिस्कस प्लैंक रेडिएशन लॉ। ऑलराइट, सो आई होप यू गेट दैट वन, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन जस्ट फ्री टू कंसल्ट मी, माय स्टूडेंट ऑलरेडी हैव माय मोबाइल नंबर एंड ऑल, एंड दोज हु डोंट हैव मोबाइल नंबर बट स्टिल वांट टू कॉन्टैक्ट, दे कैन कॉन्टैक्ट मी ऑन माय पर्सनल ईमेल आईडी। सो फार दैट्स ऑल फॉर टुडेज लेक्चर, स्टे सेफ,